चलिए आगे बढ़ रहे हैं। मध्य प्रदेश के धार से एक बड़ा और चौंकाने वाला मामला सामने आया, जहां एक महिला किसान ने उधार लेकर सोयाबीन की खेती की, लेकिन विपक्षियों ने जमीन पर कब्जे की नियत से खेत में जहरीली दवा छिड़क दी, जिसके चलते सारी फसल बर्बाद हो गई। पीड़िता का आरोप है कि विरोध करने पर विपक्षियों ने अपमानजनक गालियां दी और हथियार लेकर जान से मारने की धमकी दी। घटना को लेकर पीड़ितों ने आरोपी के खिलाफ शिकायत दर्ज करा दी है और अब पुलिस मामले की जांच कर रही है।